बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं शफकत सुल्तान और आपको अपने चैनल में वेलकम करता हूं। तो मैं लेकर आता हूं हेल्थ और ब्यूटी के रिलेटेड वीडियो और कुछ व्लॉग भी। तो आज की वीडियो में मैं आपको नज़ला, खांसी, फ्लो या चेस्ट इन्फेक्शन या ठंड या निमोनिया बच्चों के लिए कावा बनाना सिखाऊंगा, जो कि आप लोग इसको बनाकर अपने बच्चों को भी पिला सकते हो। जैसा कि आजकल मौसम तब्दील हो रहा है, ठंड का मौसम हो रहा है और बच्चों में ठंड के असरात ज़्यादा होते हैं और निमोनिया का भी ख़तरा ज़्यादा होता है। तो उसके लिए ये कावा मैं आपको बनाने सिखाऊंगा। ये कावा बहुत ही कमाल के असरात दिखाएगा। तो इसको अपने बच्चों को सर्दियों में आप लोग नहलाने के बाद भी पिला सकते हो, या फिर बच्चों के चेस्ट में जो खर खर की आवाज़ें आती हैं, चेस्ट ख़राब हो जाती है, तो उसमें भी आप पिला सकते हैं। इंशाल्लाह उससे भी आपको आराम मिलेगा। तो इसको आप लोग 2 दिन रात को इस्तेमाल करोगे तो इन तमाम मसाइल से आपकी जान छूट जाएगी। तब यार इसको हर किस्म का बंदा या बंदी इस्तेमाल कर सकता है, चाहे कोई किस्म की बीमारी भी हो, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो इसको आप 1 दिन के बच्चे से लेकर बूढ़े आदमी तक हर किस्म का आदमी इसको इस्तेमाल कर सकता है। तब यार अगर आपका बच्चा शीर ख्वाह है और उसकी चेस्ट भी ख़राब है, उसको नज़ला है, खांसी है, ज़ुकाम है, तो या फिर उसको नमूनिया है, तो आप उसको ड्राप की मदद से भी पिला सकते हैं। अगर आपको ड्राप मैसर नहीं हो तो आप छोटी चम्मच की हेल्प से भी थोड़ा थोड़ा कर उसके मुंह में डाल सकते हैं। तब यार इसको बनाने का तरीका मैं आपको अब सिखाने जा रहा हूं। आपने मेरे साथ रहना है, मेरी वीडियो को पूरी देखना है। तो उससे पहले आप लोगों से थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें। तो यार आपने मेरे साथ रहना है। अब चलो चलते हैं इस रेमेडी को तैयार करने के लिए कि इस रेमेडी को तैयार करने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ती है और किस तरह इसको हम तैयार करते हैं। तो इस वीडियो को तैयार करने के लिए हमें खाली पैन चाहिए, उसमें हम डालेंगे पानी। मैंने अपने हिसाब से डाल दिया, आप जितने अफराद के लिए बनाना चाहो तो उस हिसाब से आपने पानी डाल देना है। और अब फ्लेम जो अपने जला लेनी है जब तक पानी थोड़ा सा बॉयल हो जाए। आप पानी को उबाल करने के लिए चढ़ा दें। तो यार आप देख सकते हो अब जो कि पानी जो मैंने रखा था वो बॉयल हो चुका है। अब इसमें मैं चाय शामिल करूँगा, आम चाय जिसे आप रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं वो चाय शामिल करूँगा। तो आप ये थोड़ी कम मकदार में रखना, क्योंकि ये ब्लैक चाय है, ये अगर ज़्यादा डालोगे आप तो कड़वी हो जाएगी। अब इसमें आपने शामिल करनी है शुगर, वो भी हस्बे ज़ायक़ा अपने हिसाब से जितनी आप इस्तेमाल करते हो उस हिसाब से आपने इसमें शुगर डाल देनी है। और इसको आपने ज़्यादा देर तक नहीं बॉयल करना है, कम से कम 1 या 2 मिनट तक आपने इसको बॉयल करना है। फिर इसको आपने बंद कर देना है। और उसके बाद मैं आगे आपको बता रहा हूँ कि आपने वीडियो पूरी देखनी है कि आगे इसमें और मैंने क्या शामिल करना है। तो यार आप देख सकते हो ये हमारी चाय तैयार हो चुकी है। अब इस स्टेज पे जाकर हमने इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। अब इसको हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए आगे हमें चाहिए 1 अदद अंडा। अगर आप लोगों को देसी अंडा मैसर हो तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर वो नहीं मिलता तो ये फार्मी अंडा भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको हमने तोड़कर इस पैन में डाल देना है और इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये अच्छी तरह से आप जब मिक्स हो जाए तो इसके बाद आपने जो आपने कावा तैयार किया है, आम जो आप घर पर कावा तैयार करते हैं वही कावा है, उस कावे को आपने अब हमने जो चाय तैयार की है, आप इसको ज़्यादा ठंडी में ना होने दें और ज़्यादा गर्म भी ना इस्तेमाल करें, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म इस्तेमाल करोगे तो ये अंडे में जो आप इस्तेमाल करोगे वो पक जाएगा, उसका फ़ायदा नहीं रहेगा। तो इसलिए इसको नॉर्मल, नहीं ज़्यादा ठंडी हो और ना ही ज़्यादा गर्म हो,
इसको आपने 2 कप इस अंडे में शामिल कर लेने हैं। चीनी लेकर आपने 2 कप इसमें ऐड कर लेने हैं। ये 2 कप के करीब मैंने इसमें ऐड कर लिया है। और अब आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। आप ये देख सकते हो, ये बिल्कुल ऐसी लग रही है जैसे दूध वाली चाय होती है। आप किसी को खांसी हो, किसी को नज़ला है, ज़ुकाम है, या चेस्ट इन्फेक्शन है, या निमोनिया है, आजकल जो सर्दी का मौसम आ रहा है, आपके बच्चों को भी ठंड महसूस लग जाती है, उसके लिए हो, या और कोई किसी बीमारी हो, तो उसके लिए आप इसको इंशाअल्लाह इस्तेमाल करोगे, जिससे आपके तमाम मसाइल दूर हो जाएंगे। अब मैं इसको कप में निकाल रहा हूँ। तो आप ये देख सकते हो, इसका कितना अच्छा कलर भी बिल्कुल जैसा लग रहा है जैसे कि दूध वाली चाय होती है। तो इसको आप इस्तेमाल करने का तरीका, इसको आपने 2 दिन नाइट में इस्तेमाल करना है, और उसके ऊपर आपने कुछ पानी वगैरह कुछ इस्तेमाल नहीं करना है, एंड में इस्तेमाल करना है, वो सो जाना है। तो इंशाअल्लाह आप इसको 2 दिन इस्तेमाल करोगे, जिससे आपके सीने के इन्फेक्शन, खांसी हो, चाहे नज़ला हो, चाहे कोई किस्म का प्रॉब्लम हो, इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं इसके इस्तेमाल करने का। इसको हर किस्म का, छोटा हो बड़ा हो, हत्ता कि आपका जो शीरख्वाह बच्चा भी है, आप उसको भी उसके मुंह में इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इसका बहुत ही बड़ा फ़ायदा है। तो यार इसको अगर आप शुगर इस्तेमाल नहीं कर सकते तो इसमें आप लोग शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है शहद की भी बड़ी फ़ायदेमंद चीज़ है। तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। तो यार इसमें से अंडे की बिल्कुल बदबू नहीं आएगी। लेकिन अगर किसी को आप किसी बच्चे वगैरह को इस्तेमाल करवा रहे हैं तो उनको आप हर किसी नहीं बताएं कि इसमें अंडा शामिल है, लेकिन इसको आप इस्तेमाल करोगे, इसमें बिल्कुल अंडे की बदबू आपको नहीं आएगी। तो ये कुछ वीडियो थी, इस हवाले से मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाअल्लाह ऐसी और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। आपका दोस्त शफकत सुल्तान। अल्लाह हाफिज़।